वक्त हम आए हैं नहाने कमलांग पार। ये आप देख सकते हैं, ये कमलांग नदी है और चारों तरफ पहाड़ पहाड़ी पहाड़ है। आप देख सकते हैं उस तरफ जाने से पुसराम कुंड है। अगर इस तरफ आप जाओगे वाघ ग्रोव मिलेगा। अगर इस तरफ आप जाओगे तो दीवान मिलेगा। और इस तरफ आप अगर आप जाओगे तेजो